हेलो एवरीवन, आज हम आपके सामने एक नया फैक्ट लेकर आए हैं। हाउ डू बर्ड्स फ्लाई। लेट्स स्टार्ट विद अ स्टोरी। एक मैं आज आपको स्टोरी बताऊंगी कि कैसे बर्ड्स जो हैं वो फ्लाई करती हैं। एक बार क्या होता है कि एक टीचर क्लासरूम में पढ़ा रही होती हैं, तो क्लासरूम में एक बर्ड आ जाती है। तो एकदम से उनके माइंड में आता है कि बच्चों से पूछा जाए कि कैसे बर्ड्स फ्लाई करती हैं। तो देन शी आस्क्ड द चिल्ड्रन कि आप सब लोग मुझे बताएंगे कि बर्ड्स कैसे फ्लाई करती हैं। बच्चे बड़े एक्साइटेड होते हैं, दे से कि मैम वो अपने विंग्स से फ्लाई करती हैं। तो मैम एकदम से बोली कि विंग्स अकेले कैसे उनको उड़ा सकते हैं, उनके विंग्स तो बड़े लाइट होते हैं, उनके सिर्फ विंग्स से वो नहीं उड़ सकती हैं, वो उड़ते हैं अपनी स्ट्रॉन्ग मसल्स से और लाइट बोन्स से। उनकी जो बोन्स हैं बहुत लाइट होती हैं और मसल्स बड़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं जो कि उनको हेल्प करती हैं उड़ने में। देन एकदम से जो उनकी ब्रेस्ट बोन होती है वो इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि वो एयर को कट करते हुए, हवा को चीरती हुई उनको आगे की ओर ले जाती है, जैसे कि शिप लेके जाती है। शिप का जो प्रो बनाते हैं वो हवा को चीरता जाता है और वो शिप आगे बढ़ता जाता है। वैसे ही बर्ड्स भी आगे उड़ती जाती हैं और इनका ये जो फ्लाइट वो अपनी कर सकती हैं। तभी शुभो जो है वो मैम से कहता है, मैम ये जो बर्ड्स हैं वो उड़ते समय भी अपनी विंग्स बहुत तेज़ मारती हैं, और जब फ्लाइट हो जाती है उनकी पूरी, कहीं पे लैंडिंग करनी होती है, तब भी वो अपने जो विंग्स हैं बहुत तेज़ अपने फ्लैप्स को मारती हैं। एंड देन क्विकली दे लैंड ओवर, जहाँ पर भी उनको पहुँचना होता है। तो मैम एकदम से उसको बहुत ज़्यादा शाबाशी देते हुए कहती हैं, वेरी गुड शुभो, यू हैव डन अ वेरी गुड जॉब। आपने बहुत अच्छे से बताया कि जब भी ये उड़ती हैं तो बहुत तेज़ विंग्स मारती हैं। देन अगेन मैम बताती हैं कि क्या होता है जब वो फ्लैप्स ऐसे मारते हैं और उड़ते हैं तो उसको बीटिंग फ्लाइट बोलते हैं, और जब वो उतरते हैं अपनी एयर को चीरते हुए, देन दैट इज़ नोन एज अ ग्लाइडिंग फ्लाइट। सो एवरीबडी गेट्स सो एक्साइटेड वाइल सीइंग अ पैरट कि वो हमारे अंदर आया और हमको इतनी अच्छा फैक्ट सुनने को मिला कि किस तरह से बर्ड्स अपना फ्लाइट को लेते हैं। थैंक यू सो मच एवरीवन। अब हम आगे एक नई स्टोरी के साथ, नए फैक्ट के साथ आएंगे और आपको बताएंगे। एंड कीप ऑन वॉचिंग दीज फैक्ट्स। थैंक यू सो मच, एंड प्लीज़ लाइक करिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।